नंबर 1 आज प्रकाश पाइब मैट्रिक परीक्षा फल 11:30 वेबसाइट हेब उपलब्ध। आज प्रकाश पाइब चलित वर्षर मैट्रिक परीक्षा फल सकाळ 10:30 परीक्षा फल प्रकाशित हेब। दिन 11:30 परीक्षार्थी मैंने बोर्ड वेबसाइट सेमानकर रिजल्ट जानीपर। प्रथम एसएमएस जरिए परीक्षार्थी मैंने सेमानकर परीक्षा फल जानीपर। पर अर्थात अपराह 4टा परठारु परीक्षा कृतकार्य होता सफल परीक्षार्थी मैंने ऑनलाइन कि व्हाट्सएप जरिए सेमानक मैट्रिक सर्टिफिकेट को डाउनलोड करेंगे। चलित वर्ष प्रथम थर लगी व्यवस्था लागू कर माध्यमिक शिक्षा परिषद कर्तृपक्ष, जहां डिजिटाल सर्टिफिकेट कहुचे। रिजल्ट प्रकाश पाइबार 1 घंटा पर अर्थात 11:30 पर बोर्ड वेबसाइट www.pscodisha.ac.in रिजल्ट उपलब्ध है। एसएमएस जरिए परीक्षार्थी मैंने रिजल्ट जानीपर। से परीक्षार्थी मैंने OR10 स्पेस निज रोल नंबर लिखि 567675 को पठाइबे। तापर निज निजर रिजल्ट जानीपर परीक्षार्थी। तेज चलित वर्ष प्रथम थर लगी नुआ व्यवस्था लागू करिछि बोर्ड। परीक्षा फल प्रकाश पाइबा दिन ही कृति छात्र छात्री मैंने सेमानकर हाईस्कूल सर्टिफिकेट पाइपर, जहाँ अपराह 4टा पर पाइपर। नंबर 2 आज जुक्त 2 रिजल्ट जानतु केमिति देखिबा परीक्षा फल। उच्च माध्यमिक शिक्षा परिषद CHSE परिचालित जुक्त 2 परीक्षा फल आज अपराह 3टार प्रकाश पाइब। एथर एका संगे कला विज्ञान वाणिज्य धंदामूलक परीक्षार फलाफल घोषणा करा जिवो। भुवनेश्वर स्थित उच्च माध्यमिक शिक्षा परिषद CHSE कार्यालय परिसर में फलाफल प्रकाश करा जिवो। CHSE पक्षरु कहा जायछि वेबसाइट www.orisharesults.nic.in रे परीक्षा फल उपलब्ध हेबो। छात्र छात्री माने विद्यालयर ई और डिजिलकर माध्यम फलाफल देखिपारे। नंबर 3 राति 8टा पर बंद रही चाओ ठापा दुकान। गंजाम पुलिस पदक्षेप। निर्वाचन परवर्ती हिंसा रोकवा निमंते गंजाम पुलिस पदक्षेप। जिला पुलिस निष्पत्ति अनुसार राति 8टा पर बंद रही ठापा और चा दुकान। एने जिलार समस्त थानाधिकारी को निर्देश देते गंजाम एसपी जगमोहन मीना। तेज परवर्ती निर्देश न आसवा पर्यंत लागू रही नियम। सूचना था कि गंजाम जिले में 2टी पर्यायर निर्वाचन सरी। निर्वाचन पर भी केउठी ना केउठी हिंसा घटुचे, जहाँकि पुलिस चिंतार विषय पालटि। यहाकु रखिपानी गंजाम पुलिस जिला पक्षरु कड़ा पदक्षेप निया जायছে। पुलिसर सूचना अनुसार रातिर ठापा और चा दुकानी मानकर गहली और खटी होउছে। परवर्ती समय राजनीति को नहीं कमेंट मारिबा सह पाटितुंड मध्य घटुছে और यहाकु एड़ाइबा पई गंजाम पुलिस जिला पक्षरु पदक्षेप निया जायছে। नंबर 4 गणतंत्र महान पर्व सामिल हेले पांड्यान। ऑटोरे आसी भोट देले फिके पांड्यान। काली सकाळु सकाळु बुथरे पहुंची भोट देइछंती पीजेडी नेता पांड्यान। लंपा थाड़ी रे लाइन रे छेड़ा होई भोट देइछंती पीजेडी स्टार प्रचारक। यूनिट 6 रे 44 नंबर बुथरे पहुंची भोट देइछंती पांड्यान। तेबे भोट देबा परे पांड्यान कहिछंती समस्त आसी बहु संख्यार भोट दियंतु एवं गणतंत्र महापर्व रे सामिल हुंतु। अधिकरु अधिक संख्यार आसी भोट दियंतु समस्ते। ऑटो चालक संघ मते ऑटोरे पशिबाकू अनुरोध करथिले, तेणु ऑटोरे आसी भोट देले। छात्र जीवन समय ऑटोरे जाउथिलु, से पुराना स्मृति मन पड़िला। यह पूर्व एक ऑटोरे पशि बुथ को आसुले पांड्यान। बुथ्रे साधारण लोकों परि से लंपा लाइन रे छेड़ा होई भोट देइछन्ते। से भली फिके पांड्यान पत्नी सुजाता कार्तिक पांड्यान 44 नंबर बुथ्रे पहुंची निजर मताधिकार साब्यस्त करिछन्ते। नंबर 5 बंगोपसागर सृष्टि है बात्या रेमाल। आज सकाଳେ नेब भीषण रूप। बंगोपसागर सृष्ट तीव्र अपपात नेला बात्यार रूप। यह भीषण बात्यार रूप नहीं आज मध्यराति स्थलभाग छुईबा नहीं सूचना दि जाइए। पाणीपाग विभागर आकलन अनुसार पश्चिम बंगर सागर द्वीप बांग्लादेशर खेपुपरा मध्य लैंडफॉल कर भीषण बात्या रेमाल। से समय सर्वाधिक 135 किलोमीटर बेगर झटका देपारे पवन। ओडिशा यार सीधासलख प्रभाव पड़ा संभावना नहीं। तेज आज बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा समेत उत्तर उपकूल ओडिशा वर्षा आशंका रही। किछि अंचल अति प्रबल वर्षा हो पारे। 27 तारिख पर्यंत समुद्र अशांत रहिबो, तेणु मत्स्यजीवी को समुद्र भितर को जावाई बारण करा जायছে। बात्या को दृष्टि रखी कोलकाता विमान बंदर में आज दिन 12 27 तारिख सकाळ 9टा जाए विमान चलाचल बंद रहिबो। नंबर 6 ओडिशा 21 लोकसभा जीतिबा सह केन्द्र में हेब मोदी सरकार, कहले धर्मेन्द्र प्रधान। ओडिशा बीजेपी 21 रु 21 लोकसभा जीतिबा सह केन्द्र में पुणी थे मोदी सरकार हेब। ओडिशा भी बीजेपी बहुमत हासिल करिबा बोली दंभोक्ति करिसेंति धर्मेन्द्र। शनिवार अपराह्न भुवनेश्वर चंद्रशेखर पुर डीएवी पब्लिक स्कूल रे होइथिबा मतदान केन्द्र को आसी भोट देथिले केन्द्रमंत्री धर्मेन्द्र प्रधान। भोट देबा परे धर्मेन्द्र कहिथिले जे भारतर गणतंत्र रे महापर्व रे मु आज भाग नेले। देश रे पुणी मोदी सरकार हेब। एथिस ओडिशा 21 रु 21 लोकसभा आसन जितिब बीजेपी। राज्य में बीजेपी बहुमत हासिल करने सरकार गठन करिबा बोली दंभोक्ति करिसेंति केन्द्रमंत्री धर्मेन्द्र प्रधान।
नंबर 7 ईवीएम भांगी फेरार हो जाउथिले प्रशांत जगदेव गड़ाई गड़ाई धरला पुलिस खर्धा भाजपा विधायक प्रार्थी प्रशांत जगदेव पुणी दादागिरी देखा मिली बलगड़ ब्लकर एक बुथ्रे पशि ईवीएम भंगारुजा कर प्रशांत एमपी प्रार्थी अपराजिता गाड़ी में फेरार हो जाउथिबा बेले सदर एसडीपीओ दिलीप दास पहुंची धरी बलगड़ थाना अटक रखिंट बलगड़ बेगुनिया निर्वाचन मंडल राज सुनाखला निकट काउरियापाटनार से 14 नंबर बुथ्रे पशि भंगारुजा कर प्रशांत भोटिंग समय ईवीएम भांगी प्रिजाइडिंग और पोलिंग अफिसर को आक्रमण कर हिंसाकांड पर अपराजिता गाड़ी में बसी फेरार हो जाते अधापटे पुलिस माड़ी पशिला 2 दिन तले धमक देते प्रशांत बेगुनिया पिछड़ी विधायक प्रार्थी प्रदीप साहू यह दृढ़ निंदा कार्यानुष्ठान दाबी कर मतदान चलुवा बेले बुथ भर को पशि पोलिंग अधिकारी और प्रिजाइडिंग अफिसर को गाड़ीगुलज आक्रमण घटना को विभिन्न महल में निंदा कर नंबर 8 महिला पोलिंग अफिसर मृत्यु 15 लाख टंका अतिरिक्त सहायता घोषणा कटक जिला पारापाटी कटक विधानसभा निर्वाचन मंडल में कार्यरत पोलिंग अफिसर सुजाता मित्र शनिवार मृत्यु घटी से हाड़ीपंथु नोटाल हाईस्कल 14 नंबर बुथ्रे पोलिंग अफिसर भाव में कार्यरत थिबा बेले सन्धारे हठात असुस्थ हो पड़ते चिकित्सा लगी एससीपी मेडिकल भर्ती कर डाक्तर मृत घोषणा करते तेबे मृत्युर कारण अस्पष्ट रही एने मुख्य निर्वाचन अधिकारी निकुंज बिहारी धल गभीर शोक प्रकाश करने सह सुजाता आत्मार सद्गति कामना और शोकसंतप्त परिवार वर्ग को समवेदना जणाइछन्ते विधि मुताबक साहाय्य व्यतीत भारत निर्वाचन आयोग घोषणा मत सुजाता परिवार को 15 लाख टंकार अतिरिक्त अनुकंपामूलक सहायता राशि प्रदान कर धल कहते एसह शीघ्र विधि मुताबक विहित प्रक्रिया कार्यकारी करने को निर्देश देथिबा जଣାपड़े सूचनायोग्य कटक बाखराबाद सरकारी प्राथमिक विद्यालय से शिक्षयित्री थिले नंबर 9 सुकिंदा और जाजपुर में फिके पांड्यान प्रचार आम प्रिय मुख्यमंत्री आपण मानक आशीर्वाद सशक्त ओडिशा गठन करेंगे सुकिंदा और जाजपुर में बीजेडी वरिष्ठ नेता फिके पांड्यान निर्वाचन प्रचार यही अवसर में आयोजित जनसभा पांड्यान विरोधी को कटाक्ष करते निर्वाचन समय विरोधी मैंने आसपे मिठा मिठा कथा कहे मिछ कथा कहे अपप्रचार करेंगे कुंभीर कांदरा कांदिपे आपण मैंने सतर्क रुहतु आम प्रिय मुख्यमंत्री आपण मानक आशीर्वाद सशक्त ओडिशा गठन करेंगे माँ बिरजा और आपण मान आशीर्वाद नवीन पट्टनायक पुणी थे जून 9 तारिख में मुख्यमंत्री भाव में शपथ ने शपथ नेबा पर प्रथम दस्तखत ओडिशार 90% परिवार पिजुली बिल छाड़ हो द्वितीय दस्तखत पीएसकेवाई समस्त सामिल हेबे तृतीय दस्तखत हो मिशन शक्ति सदस्य मान 60 वर्ष पर पेंशन सुविधा नंबर 10 को जीवा पूर्व आपण मानक अनुरोध भिडियोटी को शेष पर्यंत देखंतु कारण भिडियोर शेष रही आज राशिफल किंतु ता पूर्व भिडियोटी को लाइक कर दिंतु कारण आपनकर गोटे छोट लाइक आमको नूतन भिडियो बनवाई प्रोत्साहित करें साथ में आपण मैंने क्यों क्यों जिलूर भिडियोटी को देखुं कमेंट बॉक्स में निश्चय लिखंतु नंबर 10 आपण मैंने मोदी जी को भोट दिंतु राज्यर विकास पर्षा हेब कहले स्मृति ईरानी लोकतंत्र में आपण मैंने जड़े जड़े हनुमान साजी राज्य में अन्य अत्याचार को पोड़ीदेवा एथि मोदी को भोट दिंतु बोली पारादीप विधानसभा निर्वाचन मंडल कुजंगठार आयोजित बीजेपी निर्वाचन सभार जोगदे वरिष्ठ बीजेपी नेत्री स्मृति ईरानी उपस्थित कर्मी मान आह्वान देते सभा समय वर्षा हेबार देखि मोदी ना शुणिले भगवान भी वर्षा करुँच आपण मैंने मोदी जी को भोट दिंतु राज्यर विकास पर्षा हेब बोली श्रीमती ईरानी कहते केंद्र सरकार ओडिशा को विभिन्न योजन देउथिबा आर्थिक अनुदान कुआडे कला बोली प्रश्न करने से एथर रिमोट कंट्रोल सरकार को हटातु बोली भोटर मानक वक्तव्य कहते बीजेपी आसिले रत्न भंडार चापी चोरी तदंत होगा सह मागणा सोलार बिजुली और सुभद्रा योजनार सफल घरे घरे पहुंचब बोली सूचना देते इस सभार सांसद प्रार्थी विभू प्रसाद तराई और पारादीप बीजेपी विधायक प्रार्थी संपत स्वाईं दलर बहु वरिष्ठ कर्मकर्ता माने उपस्थित रही बीजेपी को भोट देवाई निवेदन करते नंबर 11 रेंगाली पंथ को विपद डिनामाइट फुटाई माछ मरा डिनामाइट फुटाई नदी में माछ मारिबा किसी लोकंकर नीतिदिनिया काम होइसे अनुकूल जिला कणिहा ब्लॉकर रेंगाली बहुमुखी नदीपंथ प्रकल्प और समल ब्यारेज ब्राह्मणी नदी उभय पार्श्वर शक्तिशाली डिनामाइट विस्फोरण कर माछ मरा चले दिने 2 दिन नुहे मास धरी दिन द्विपहर एभली बेन भाव में माछ मरा जाउछे एहाकु रखिबा पई पंथ विभाग बा पुलिस पक्षरु पदक्षेप नियाजाउ नथिबारु साधारण असंतोष प्रकाश पाइसे सूचना अनुसार रेंगाली नदीपंथर उभय पार्श्व जलभंडार जिला मत्स्य विभाग पक्षर प्रतिवर्ष माछ चाळ छड़ा जाउछे एथिस माछ मारिबा पई जलभंडार अंचल को मत्स्य समवाय समिति को निलाम दिया जाउछे किछ लोक किंतु पेन भाबरे नदी डिनामाइट फुटाई अनासरे माछ मारी चलेछन्ते तेणु निलामधारी मत्स्य समवाय समिति क्षतिग्रस्त होउछे बारंबार डिनामाइट विस्फोरण द्वारा कोटी कोटी टंकार निर्मित रेंगाली पंथ प्रति विपद आशंका देखा देइछे विस्फोरण जोगु ब्राह्मणी नदीर जल दूषित हेबा सह माछ मरी भासुथिबा देखा जाइछे नदी भितर अनेक माछ पचि जाउथिबारु पानी दुर्गंध हेउछे नदी कूଳରେ ବାସ କରୁଥିବା हजार हजार लोक नदीर जल को पानीय जल भाव में व्यवहार करुछन्ते।
नंबर 12 चंद्रयान 3 लैंडिंग पॉइंटर नाम कहीं रखिले शिवशक्ति मती कले बड़ खुलासा। गत वर्ष चंद्रयान 3 चंद्रमार दक्षिण मेरु लैंडिंग कर इतिहास रचिता। यापर प्रधानमंत्री मोदी चंद्रयान 3 लैंडिंग कर जगार नाम शिवशक्ति पॉइंट रखा नहीं घोषणा करते। एवं प्रधानमंत्री कहते कि से कहीं यार नाम शिवशक्ति पॉइंट रखिले। प्रधानमंत्री मोदी एक साक्षात्कार कहते यह देशर दुर्भाग्य कि सब जिनस को भोट बैंक दृष्टि देखा जाऊे। जो चंद्रयान 3 लैंडिंग कला तार नाम मु कौन बीजेपी नेता नाम अनुसार रखिपारि विरोधी लगी यह एक परंपरा मुझे नाम शिवशक्ति रखिले। मत समालोचना करा कि हिंदू मान भितर जो शक्ति अच्छे ताकू मु नष्ट करदेवाक चाहूचे। मु चिंतार पड़गली कि मन में मोपाई केते जहर फरी जाइसे किंतु से जापारे कि मु शिव शक्ति दुई नाम रखी और शिवंठारे जहर पान कर शक्ति रही। प्रधानमंत्री मोदी कहते प्रथम चंद्रयान विफल होता और विफलता को सरकार निज उपरक नहीं। जो व्यक्ति विफलतार दायित्व नहीं थाए दुनिया ताकू सफलतार श्रेय भी दे थाए। नंबर 13 गुजरात राजकोट एक केमिंग जोन रे निया 24 मृत। राजकोट केमिंग जोन अग्निकांड बढ़ुची मृत्यु संख्या। अग्निकांड एजाएं 24 जन मृत्यु है। मृतकों मध्य 12 जन शिशु थिबा सूचना मिली। आहरी किछि जन आहत होइछन्ते। निया आतक आसुथिले भी भितर उद्धार कार्य जारी रही। अग्निकांडर कारण एजाएं जनापड़िनी। सेपटे केमिंग जोन मालिकों विरुद्ध एफआईआर होइसे। केमिंग जोन मालिक और मैनेजर को पुलिस अटक रखी पचराउचरा करुছে। घटनार पुंखानुपुंख तदंत एसआईटी गठन करा जायছে। मृतकों परिवार को 4 लाख टंका और आहतों 50,000 टंकार सहायता घोषणा करिसेंते मुख्यमंत्री भूपेन्द्र पटेल। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राजकोट घटनार गभीर शोक व्यक्त करने सह मुख्यमंत्री भूपेन्द्र पटेल कथा होइसंते। नंबर 14 पोर्ट्सकार दुर्घटना मामला। अभियुक्तर चाचा सुरेंद्र अग्रवाल गिरफ। पोर्ट्सकार दुर्घटना मामलार शनिवार पुणे पुलिस अभियुक्त नाबालकर चाचा सुरेंद्र अग्रवाल को गिरफ करेছে। कारण सुरेंद्र नाती को बंचाइवाक ड्राइवर को फसैवाक चेष्टा करते। सबु दोष निज मुंड को नहीं से ड्राइवर को धमक दे कहते मे 19 तारिख में नाबालक जनक निशार गाड़ी चलाई 2 बाइक सवार को धक्का देता। एथिरे 2 आईटी प्रोफेशनल अनिशा अवधा और अश्विन कोष्टांकर मृत्यु होता। यह मामलार प्रथमे कोर्ट अभियुक्त 300 शब्द एसे अर्थात रचना लिखा शर्त रखी जमीन प्रदान करते। सोशल मीडिया लोक यह तीव्र निंदा करूँ पुणी गिरफ कर जून 5 पर्यंत ऑब्जर्वेशन रखा जाइए। सेपटे सुरेंद्र को मे 28 तारिख पर्यंत पुलिस कस्टडी को पठा जाइए। अभियोग अनुसार जजा सुरेंद्र परिवार ड्राइवर थिबा गंगाराम को धमकाई एवं दुर्घटना दिन कार से चलाउले पुलिस आगे कहवाक बाध्य करते। नंबर 15 छांडीपदा विधायकों दादागिरी घटना। एडीसी कहले हेब दृढ़ कार्यानुष्ठान। छांडीपदा विधायक भाजपा कर्मी को माड़ मारी अभिषेक होइसे। बीजेडी प्रार्थी तथा विधायक सुशांत कुमार बेहेरा निर्वाचन मंडल मतदान बेले जड़े भाजपा कर्मी को माड़ मारी कहुचे। एक घटनार भिडियो फुटेज मिली। एने सूचना देते सीओ और एडीसी। सूचना अनुसार एडीसी को भिडियो फुटेज मिलता कहते। एथिसह एने एसपी कथा होइसे। घटनास्थल को तुरंत अधिक पुलिस टीम पठाइबा सह तदंत कर दृढ़ कार्यानुष्ठान हेब बोली उभय कहते। आज मे मास 26 तारिख रविवार। एवं जाना 12टी राशि संपूर्ण राशिफल। नंबर 1 मेष राशि। आज चंद्र भाग्यस्थान में रही कर्मारंभर योजना फलपति हेब। कर्मक्षेत्र में नरम कथा कही विवादीय परिस्थिति को सुधारी ने। बंधु आह्वान क्रमे हठात दूरयात्रा करने को पड़पे। शिल्प वाणिज्य व्यवसाय मानवनांतर देखादेवार सूचना रही। नंबर 2 वृष राशि। एकाधिक ग्रह राशि अवस्थान कर आज चिंताधारा और काम को व्यापक करें। प्रतिद्वंदिता माली मकदमा किंबा विवादीय क्षेत्र में विजयी प्राप्ति अवश्य भावे। परिस्थिति को सामना करें सफलता पाइपर। बहु प्रतीक्षित खबरटी आज अपराह्न पाई हतचकित हो पारते। नंबर 3 मिथुन राशि। धनाधिपति सप्तम भाव में अवस्थान अभिलषित दिगु धनप्राप्ति हेब। कर्मक्षेत्र में तथा सामाजिक स्तर में गठनमूलक कार्य प्रशंसा पाइपारते। उपरिस्थ अनुकंपार दूरयात्रार सुजोग मिलपार संभावना रही। जमीजमा कारबार किंबा कचेरी मामला चिंताजनक स्थिति में पहुंचब। नंबर 4 कर्कट राशि। आज चंद्र तृतीयस्थ शनि अष्टम भाव में अर्थ संपर्क विवादर सम्मुखीन हो पारते। लाभ भाव में अन्य ग्रह मान रवि समावेश शुभ स्वरूप अर्थ सम्मान प्रशंसा सह कार्य सिद्धि कराइब। सहकर्मी निकटर प्रेरणा पाई दुस्साध्य साधन करेंगे। गुरुत्वपूर्ण निष्पत्ति नेबाकू पड़पे। नंबर 5 सिंह राशि। कर्मभावस्थ ग्रह मान कर्मोन्नति सह पारिवारिक जीवन को समृद्ध करेंगे। अचल वाणिज्य व्यवसाय पुनः सजाड़ार मनस्थ करेंगे। कर्मक्षेत्र में एकाधिक काम हाथ को नहीं व्यस्त विव्रत होगाकू पड़पे। निज परिसर में उच्च प्रकार व्यक्ति विशेषज्ञ द्वारा उपकृत हो पारते। नंबर 6 कन्या राशि। धनस्थान बुध दृष्ट और धनाधिपति स्वगृहस्थ जो आर्थिक समस्या क्रमशः दूरीभूत हो। कर्मक्षेत्र में हस्त नक्षत्र उच्च वर्गों साहाय्य और बंधुमिलन जनित उत्साहित रे। मन कुहाइला भली कथा कही अन्य को आपणार करी खुशी रही पारते। पूर्व परिकल्पित योजना मुताबक सफलता हासिल करि पारते।
नंबर 7 तुला राशि केन्द्र कोणाथिप स्वगृही जो सबु सुविधा हासिल कर सौभाग्य अर्जन करते चित्रा नक्षत्र इच्छा विरोध में कौन कम कर अनुताप करते पुत्र कन्या हेतु सुख मिलवा सांगू परिवार में शांति फेरी आसब माली मकदम आपस आलोचना द्वारा समस्यार सरल समाधान हो नंबर 8 पिछा राशि प्रत्येक क्षेत्र में अनेक प्रतिद्वंदी रही कम कौन असुविधा हेब ना पुराणा स्वास्थ्य समस्या मन में गभीर रेखापात करे बृहस्पति और शनि सुविधाजनक स्थित समस्या नियंत्रण कर समर्थ हे उच्च वर्गों साहाय्य और बंधु मिलन उत्साहित हे नंबर 9 धनु राशि समस्या समाधान क्षेत्र में नरमी रहिबा फल हेब केन्द्रस्थ राहुस्थ मंगल रही राजनीति में नेतृत्व नहीं प्रशंसित हे माली मकदमर आपस समाधान खटिले खल लोक मान गुजब को रखिपारे ना आर्थिक स्थिति व्यावसायिक परिस्थिति सामाजिक संस्थिति प्राप्त मंद हेबनी नंबर 10 मकर राशि दैनन्दिन समस्या चंचल को बाद देले 3टी फल कटिब समस्या अपतमित इच्छा संपूर्ण कार्य और बंधु अनातरा जो व्यथित हे परिवार आवश्यकता पूरण सकाशे धार खर्च करने को पड़ पारे कला क्रीड़ा साहित्य सांबादिकता संगीत चलचित्र प्रभृति क्षेत्र में सफलता मिल नंबर 11 कुंभ राशि आज आर्थिक उन्नति पारिवारिक सहृदता और बंधुों साहाय्य लाभ कर कृतकृत्य हो पारते पापग्रह मध्यस्थ चंद्रक जो अतीतर मूल्यहीन कथारू अशांत रही पारते केतक व्यक्ति सहायतार पक्षार्थ आतार सक्षम हे पुत्र कन्या हाथ को समस्या नहीं मन चिंतित नंबर 12 मीन राशि आज जो कम हाथ देवे से सफलता पाइबा कष्टकर हेब शुक्र प्रभाव आत्मीय मैंने पाखि आसबे और आपण कम अटक ना सकाळु सकाळु तरपरिया यात्रा समय जानवाहन चलन में सतर्कता अवलंबन करंतु आलोचना सभा समिति प्रशंसित होबार सौभाग्य अर्जन करें।